अभी कुछ दिन पहले ही तो मैंने 20,000 रुपए लगाकर इस ट्रैक्टर को सही करवाया था। आज फिर इस कालूराम ड्राइवर ने दारू पीकर एक कार में भड़क दिया, जिससे कार में साइड का फाइबर टूट गया और साथ ही अंदर के पूरे सेंसर खराब हो गए। ये कार वाले अब हमसे पूरे 50,000 रुपए मांग रहे हैं और बोल रहे हैं पैसे नहीं दोगे तो हम आपकी रिपोर्ट डाल देंगे। अब आप ही बताओ मैं इस कालूराम ड्राइवर का क्या करूं? ऐसे ही चलता रहा तो ये कालूराम ड्राइवर मुझे बहुत ही जल्द गाँव पहुंचा देगा। इसने कार के साथ साथ ट्रैक्टर में भी बहुत सारा नुकसान कर दिया है। अब आप लोग ही कमेंट्स करके बताओ ये सारे पैसे इसकी सैलरी से काट दूं या एक बार इसको माफ कर दूं? जय श्री राम।